अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद काफ़ी है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक ये है कि सर्दी की वजह से या किसी बीमारी की वजह से बर्ड्स का फूल कर बैठना या कोई और उसके अंदर बीमारी हो जिसकी वजह से वो फूल कर बैठा हुआ हो या कोई मुंह को झटके दे दे कर सफाफ़ कर रहा हो, मतलब नज़ला वगैरह हुआ हो, नज़ला ज़ुकाम बुखार कोई भी ऐसा इशू हो तो उसके लिए क्या चीज़ इस्तेमाल की जाए। ये मेडिसिन तमाम बर्ड्स के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। तो जिनमें जावा फिंचेस हो गई, फिंचेस की कोई भी वैरायटी है, कॉकटेल्स हो गए, रिंग नेक हो गया, इसके अलावा कोई भी आइटम है, तीतर वगैरह हो गए। तो ये मेडिसिन है जी वाइब्रामाइसिन कैप्सूल। ठीक है जी, ये चेक कर लें। एक वाइब्रामाइसिन होता है, एक ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन होता है, एक टेरामाइसिन होता है। ये तीनों एक ही चीज़ है, इनमें से कोई भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। ठीक है, वाइब्रामाइसिन थोड़ा सा ज़्यादा जल्दी असर करता है और ज़्यादा कारआमद है। तो इसको इस्तेमाल कराने का तरीकाकार ये है, 1.5 लीटर वाली बोतल ले लेनी है, उसके अंदर पानी जो ताज़ा पानी हो वो लेना है आपने। तो उसके अंदर तकरीबन 3 कैप्सूल आपने डाल देने हैं। ठीक है, तो इसके अंदर डालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये जी मेडिसिन हमने इसके अंदर डाल दी है 3 कैप्सूल 1.5 लीटर में। ठीक है, 1.5 लीटर की ये बोतल है, इसके अंदर डाल दी है। ये देखें खुद ही नीचे जा रही है दवाई, मेडिसिन खुद ही नीचे जा रही है। तो इसको थोड़ी देर आपने पकड़ के अच्छी तरह जज़्ब कर लेना है, इसके अंदर मिक्स करके अच्छी तरह। मिक्स करने के बाद ये हल्की पीला सा कलर हो जाएगा इसका। ठीक है, इसको पानी के अंदर मिक्स आपने अच्छी तरीके से कर लेना है ताकि मेडिसिन बोतल के नीचे ना रह जाए। उसके बाद आपने इसको अपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवाना है। तो इस्तेमाल करवाने से पहले और मतलब इसको तैयार करने से पहले ये होता है कि आम रूटीन पे अगर आप पानी इनको बर्ड्स को अपने को दे रहे हैं आप 8-9 बजे, तो जब ये मेडिसिन कोई भी इस्तेमाल करवानी है तो उस वक्त आपने पानी देना है इनको 12 से 1 बजे। ठीक है जी, जब धूप अच्छी तरह निकल आए उस वक्त आपने पानी इस्तेमाल करवाना है तकरीबन 12 बजे, क्योंकि उस वक्त प्यास इनको ज़्यादा लगी होगी तो ये जल्दी जल्दी अपनी जो है मेडिसिन वाला पानी पी लेंगे। तो डालते हैं इनके बर्तनों के अंदर, फिर आपको दिखाते हैं। ये जी पानी डाल लिया है, इधर भी डाल दिया है, इधर इनका डाल दिया है। तो इनके आगे रखते हैं पानी। ये देखें, अब प्यास लगी हुई है तो जिसकी वजह से ये जल्दी जल्दी फ़ौरन पानी ख़त्म कर लेंगे। मेडिसिन वाला पानी हमेशा इसी तरह यूज़ करवाया करें। ये चेक करें, फ़ौरन पानी पीने नीचे जाता है। जब भी आपको ये नज़र आए कि बर्ड्स फूल के बैठे हुए हैं और थोड़े से सुस्त लग रहे हैं तो ये सबसे बेहतरीन मेडिसिन है वाइब्रामाइसिन कैप्सूल। इसका पाउडर निकाल के बोतल के अंदर डाल देना है आपने और यूज़ करवा देना है। इसी तरह इधर भी हैं, तो इनको भी मैं डाल देता हूँ। मज़ीद वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जज़ाकल्लाह जी।